स्वागत है आपका योग और आयुर्वेद उपचार में। यहाँ हम बताते हैं आपको हर तरह की परेशानी और बीमारी को दूर करने के आसान उपाय योग एवं आयुर्वेद पद्धति द्वारा। ज्यादातर हिंदू परिवारों में तुलसी की पूजा की जाती है। इसे सुख और कल्याण के तौर पर देखा जाता है, लेकिन पौराणिक महत्व से अलग तुलसी एक जानी मानी औषधि भी है। कई वैज्ञानिक शोध तुलसी में उपस्थित गुणों की पुष्टि करते हैं। आयुर्वेद में तुलसी के पौधे के हर भाग को स्वास्थ्य के लिहाज से फायदेमंद बताया गया है। तुलसी की जड़, उसकी शाखाएं, पत्ती और बीज सभी का अपना अपना महत्व है। आइए जानते हैं तुलसी के ऐसे ही कुछ गुणों के बारे में जो हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं। सांस की दुर्गंध को दूर करने में भी तुलसी के पत्ते काफी फायदेमंद होते हैं और नेचुरल होने की वजह से इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। अगर आपके मुंह से बदबू आ रही हो तो तुलसी के कुछ पत्तों को चबा लें। ऐसा करने से दुर्गंध चली जाती है। 8 तुलसी के पत्ते और 5 लौंग पानी के 1 कप में डालें और 10 मिनट के लिए उसे उबाल लें। आप स्वाद के अनुसार कुछ नमक भी डाल सकते हैं। ठंडा होने पर इसे पिएं। ये मिश्रण खांसी में राहत पहुंचाता है। तुलसी व अदरक का रस 1-1 चम्मच, शहद 1 चम्मच, मुलेठी का चूर्ण 1 चम्मच मिलाकर सुबह शाम चाटें। ये भी खांसी की एक अचूक दवा है। खांसी जुकाम में तुलसी के पत्ते, अदरक और काली मिर्च से तैयार की हुई चाय पीने से भी तुरंत लाभ पहुंचता है। तुलसी दमा और टीबी में अत्यंत लाभकारी है। तुलसी के नियमित सेवन से दमा, टीबी नहीं होते हैं। बुखार होने पर तुलसी की पत्तियों को 1 कप पानी में इलायची पाउडर के साथ उबालकर काढ़ा बनाकर दिन में कई बार पिएं। तुलसी के पत्तों का रस तेज बुखार को कम कर सकता है। तुलसी का काढ़ा पीने से सिर दर्द में आराम मिलता है। तुलसी के पत्तों के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर रोजाना सुबह शाम लेने से लाभ मिलता है। तुलसी और चंदन के पेस्ट को माथे पर लगाने से तुरंत तनाव और तंग मांसपेशियों की वजह से हो रहे दर्द से राहत मिलती है। तुलसी के पत्ते तनाव को दूर करते हैं। स्वास्थ्य विशेषज्ञ तुलसी के 10 से 12 पत्ते दिन में 2 बार चबाने की सलाह देते हैं ताकि तनाव संबंधी बीमारियों को रोका जा सके। ताज़ा तुलसी के पत्ते नियमित रूप से खाने से इम्यून सिस्टम को बढ़ावा मिलता है। तुलसी शरीर में संक्रमण से लड़ने वाली एंटीबॉडी के उत्पाद में वृद्धि करती है। अच्छे परिणाम के लिए ताज़ा तुलसी के पत्तों का ही उपयोग करें। तुलसी में एक ऐसा तत्व पाया जाता है जो तत्व रोगों को दूर करने में मददगार होता है। तुलसी और नींबू का रस बराबर मात्रा में मिलाकर चेहरे पर लगाने से झुर्रियां व फुंसियां ठीक हो जाती हैं और साथ ही चेहरे की रंगत भी निखर आती है। छोटी इलायची, अदरक का रस व तुलसी के पत्तों को समान मात्रा में मिलाकर लेने से उल्टी नहीं होती। दस्त लगने पर तुलसी के पत्ते भुने जीरे के साथ मिलाकर शहद के साथ दिन में 3 बार चाटने से लाभ मिलता है। पुरुषों में शारीरिक कमजोरी होने पर तुलसी के बीज दूध के साथ सेवन करने से काफी फायदा होता है। इसके अलावा यौन दुर्बलता और नपुंसकता में भी इसके बीज का नियमित इस्तेमाल फायदेमंद रहता है। अक्सर महिलाओं को पीरियड्स की अनियमितता की शिकायत हो जाती है। ऐसे में तुलसी के बीज का इस्तेमाल करना फायदेमंद होता है। अगर आपको कहीं चोट लग गई हो तो तुलसी के पत्ते को फिटकरी के साथ मिलाकर लगाने से घाव जल्दी ठीक हो जाता है। इसके अलावा तुलसी के पत्ते को तेल में मिलाकर लगाने से जलन भी कम हो जाती है। तुलसी गुर्दे को मजबूत बनाती है। किडनी की पथरी में तुलसी की पत्तियों को उबालकर बनाया गया जूस या तुलसी का अर्क शहद के साथ नियमित 6 महीने तक सेवन करने से पथरी मूत्र मार्ग से बाहर निकल जाती है। हमें विश्वास है आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे होंगे। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल योग और आयुर्वेद उपचार और शेयर कीजिए जिससे कि और लोग भी उठा सकें इसका पूरा लाभ। धन्यवाद।